दोस्तों, इस गांव में जादूगर आता है और गांव वालों को जादू दिखाता है और बोलता है जो भी तुम लोग मांगोगे वो मैं तुमको दूंगा। तभी एक बंदा बिरयानी मांगने लगता है। फिर जादूगर नीचे बैठे आदमी से बिरयानी की प्लेट लेकर बिरयानी दे देता है। फिर दूसरा बंदा समोसे मांगता है और समोसे जादूगर के पास पहले से रखे होते हैं, तो वो दूसरे बंदे को समोसे की प्लेट दे देता है। ये लोग इसको सही में जादूगर समझने लगते हैं, लेकिन तीसरा बंदा इसको जादूगर नहीं मानता है और वो बोलता है अगर तुम सच में जादूगर हो तो मछली लाकर दिखाओ। आपको क्या लगता है ये मछली की प्लेट ला सकता है? वो देखने से पहले एक तरफ है पैसे और दूसरी तरफ है माँ बाप, और माँ बाप से प्यार करने वाले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें, और पैसे से प्यार करने वाले इस वीडियो से दूर रहे। और ये क्या, जादूगर तो मछली नहीं ला पाया, इसका मतलब जादूगर फर्जी है।